हेलो, आइए समझते हैं कि फ्लिपकार्ट कनेक्टर ब्रोकन की प्रॉब्लम को कैसे रिजॉल्व करें। जैसा कि आप इस अकाउंट में देख सकते हैं, फ्लिपकार्ट का कनेक्टर टूटा हुआ है। यहाँ कनेक्टर्स पर क्लिक करें और रिकॉन्फ़िगर पर क्लिक करें। इसके बाद कनेक्ट पर क्लिक करें। फ्लिपकार्ट के सेलर पैनल की आईडी पासवर्ड टाइप करने के लिए स्क्रीन पर एक नई विंडो खुल जाएगी। आप ये डिटेल्स यहाँ टाइप करें और साइन इन पर क्लिक करें। अब यूनिकॉमर्स पैनल सेलर की डिटेल्स एक्सेस करने के लिए परमिशन मांग रहा है। अलाउ पर क्लिक करें और इसके बाद फ्लिपकार्ट का कनेक्टर दोबारा कनेक्ट हो जाएगा। थैंक यू।